Yes. Sairam children, let us start the class by chanting Omkar three times. All of you, join your hands, close your eyes. Get ready for Omkar. Sairam children, Adamya, on the mic. Yes, ma'am. Is today's date? Today Gandhi birthday. Yes, 2nd October. Yes, it is a very important day, isn't it? Yes, important. Yes, yes. Off the mic, beta. Dhruv, on the mic. Dhruv Sairam, where are you? Dhruv. Okay. Divya, you on the mic. Yes, ma'am. What is the importance of this today? What is the importance of this day? 2nd October. Ma'am, Gandhi Jayanti. Who is telling the answer? Ma'am, Yash. Yash, I didn't call you. Let Divya to speak. Okay. I will come to you also. Don't worry. Divya, what is the importance of this day? मैम क्योंकि आज उनका गांधी जयंती गांधी जी का बर्थडे था इसलिए इम्पोर्टेंट है। हाँ, यस, बर्थडे ओ गांधी मैम आज गांधी जयंती गांधी जयंती है ना। सो एवरी ईयर वी यूज टू सेलिब्रेट इन द स्कूल आल्सो। टुडे वी कैनॉट कम टू स्कूल सो वी विल डू समथिंग टू ऑनलाइन इजंट इट। ओके चिल्ड्रन, सो Garvit, on the mic. Yes, ma'am. Gandhiji is known as dash of our nation. Ma'am, father. Very good, very good, very good. तो face भी दिखा सकते गर्वित, है ना? On करो video. तो मुझे देखना कौन कौन मस्ती कर रहा है उधर बैठकर. गर्वित, हाँ, वेरी गुड, अभी अच्छा लग रहा है। गुड गुड गुड। अब हम क्या करेंगे? अच्छा, ये बताओ, अर्जुन, अर्जुन, यस मैम, डू यू नो द फुल नेम ऑफ गांधी जी? अर्जुन, आप सोचो, तब तक मैं इशिता से पूछती हूँ। इशिता, यू टेल मी। मैम, हाँ, सोचो सोचो, आई एम गिविंग टाइम टू यू। ओके, अश्विना, मैम, यस अर्जुन, अर्जुन बोलो। मैम, मोहनदास करमचंद गांधी, गांधी, यस, हाँ, यस। What is the full name of Gandhiji, Ishida, you tell me? Ma'am, Mohandas Karamchand Gandhi. Very good, good. Don't forget it. Okay, beta. Okay, next question. No, now we are going to see a video about the life of Gandhiji. Okay, let me to play the video. Yes, ma'am. बेटा वो माइक ऑफ रखना, किसी के घर से आवाज आ रही थी। यस, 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 दिस इज इट विजिबल टू यू? Yes, ma'am.
यस मैम दिख रहा है। नो मैम एक मिनट, हाँ दिख तो रहा है मैम, दिख रहा है, दिख रहा है ना यस मैम, नहीं दिख रहा है, एक मिनट एक मिनट यस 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 लेट मी टू कम बैक, ओके नाउ इट विल बी प्लेड। यस डिस्टर्बेंस इज देयर, लवली कॉल्ड एज बापू, चिल्ड्रन लिटिल डिफरेंट डिस्टर्बेंस इज देयर नो बट यू लिसन ओके। वाज बोर्न ऑन 2nd अक्टूबर 1869 at Porbandar in Gujarat. His father was a higher official of Porbandar. Gandhiji's parents. And his mother, Putli Bai, was a religious woman. Gandhi was an average student, but he derived the modesty from his father. Sound clear nahi aa raha beta, mujhe bhi pata chal raha. Ab likh dekho aap, main bata dunga. Satyajit Chandra highly influenced Gandhi to lead a principled life. At the age of 19, Gandhi went to England to become a lawyer. After returning, Gandhiji went to England to become a lawyer. Okay, so England mein gaye hain lawyer banne ke liye. Aage badhte to India. He began to practice law in Bombay with little success. Iske baad Bombay mein aake practice karne lage. Okay, lawyer ki padhai karne ke baad Bombay mein aake practice kiye. Received an offer to work for a firm in South Africa. He was उस टाइम उनको एक ऑफर मिला है काम करने के लिए कहां साउथ अफ्रीका में ओके okay. He was 24 years by the time and had a wife. उस टाइम 24 years के थे गांधी जी ओके मोहनदास Kasturi Bai. While being in South Africa, which was dominated by the Europeans. In South Africa, it was dominated by Europeans. Okay. Gandhi often felt the discrimination against the Indians. On one such occasion, he was forced to give up his seat in the first-class compartment to a European. When he refused to do so, he was beaten up by the coach driver and was thrown out of the train. This proved to be the wake-up call for Gandhi to fight against the suppression. He soon found out a way to revolt, and that called Satyagraha. You can read the strip also. The force of truth. With the newly found Satyagraha, Gandhi was able to. मैम आवाज कट कट की आ रही है वीडियो में, कट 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 आ रहे थे, कोई हंस रहे थे ना, मुझे भी आवाज आई, कोने में आ रही पूछने वाली क्योंकि आवाज नहीं नहीं एक मिनट, आवाज कट रही बात अलग है लेकिन आपको दिख रहा है ना, और स्ट्रिप में लिखा भी है इसलिए टेंशन नहीं है, है ना। देखो कम बैक मैम, हाँ The discrimination. Yes, मैम हमें अभी अभी दिखना शुरू हुआ। अच्छा आपका नेटवर्क इश्यू हुआ होगा बेटा, ठीक है? He even gave them the right to vote, for which he became a national hero. In 1914, while Gandhi came back to India, the country was under rule of the British. From there, he returned to India. Okay. That time, our country was under the rule of British. Gandhi immediately joined the freedom movement and called for Swaraj, the rule by our own countrymen.
with the introduction of Gandhian style of non-violence and non-cooperation. His principle was non-violence and non-cooperation. Okay, that was the Gandhian style. The style of Gandhi, the introduction of Gandhi on style of non-violence and non-cooperation. The Indian freedom struggle got much powerful in 1921. He was made the leader of the Indian National Congress. The party that... In 1921, he became the leader of Indian National Congress Party. Okay. Was fighting for the independence. In 1930, as the British government imposed tax on the salt, Gandhi. In 1930, the British government imposed tax on salt. मैं मार्जिन फिर कर रहा है. एक मिनट. एक मिनट कौन था वो? मैम अर्जुन. मैम अर्जुन. एक मिनट, एक मिनट अर्जुन, वीडियो ऑन करो. मैम मेरा नेटवर्क प्रॉब्लम हो रहा था ना, हम तो आवाज आ रही थी. हंसने की आवाज. नो मैम, इसलिए खुद है ना वो वीडियो ऑन करके तो बोल. विश्वजीत, विश्वजीत आप आराम से बैठो, मैं अर्जुन से बात करूं. हाँ, मैंने आपको कहा है लिटिल डिफरेंस डिस्टरबेंस इज देयर व्हाइल प्लेइंग द वीडियो, सो यू लिसन. आई एम टेलिंग यू नो. ओके सी चिल्ड्रन, we will see the video later because some little difference, sorry, always I am telling difference, disturbance is there. Okay, so I am going to tell a story. Are you ready to listen the story? How many of you are ready to listen the story? Yes, sir. Very good. Okay, okay, now listen. Hands fold and sit straight. Sabke video on. मुझे देखना, मैं स्क्रीन से बात नहीं कर रही, मैं आप लोगों से बात कर रही. आई वॉन्ट टू सी योर फेसेस ऑल्सो. ओके चिल्ड्रेन, सी कितने बच्चे बैठे हैं, सबके वीडियो ऑन कर दे. शुभांशी वीडियो ऑन करो. ओके चिल्ड्रेन. मैम आप सकते, क्योंकि मैम मेरे मैम दो दांत टूटे हुए हैं, तो मैम बहुत गंदी दिख रही. अरे इसमें क्या है, दांत सबके टूटते, मेरा भी टूटा था अभी तो, मतलब आपके एज में, बाद में आ ही जाएंगे, सबके टूटेंगे और क्या, टूट के नए आएंगे, परेशान नहीं होना, कोई हंसने वाला नहीं, कौन हंसेंगे, सबके दांत टूटेंगे ना. हाँ कोई बात नहीं, लेकिन आपको ऐसे फील नहीं होना चाहिए, सबके दांत तो टूटते बेटा. ओके ओके फाइन, चलो मैं आपको एक कहानी सुनाने जा रही हूँ, ध्यान से सुनना है, गांधी जी की कहानी है. ओके, क्या हुआ, एक बार गांधी जी के पास एक माँ अपने छोटा सा एक बच्चा, छोटा बच्चा बेटे को लेकर आई. ठीक है, हर्ष कौन आई थी गांधी जी के पास? हर्ष, मीना, क्वेश्चन भी पूछने वाली. गांधी जी के पास अभी पता चला, आपने सुना नहीं, एक सेंटेंस बोला था अभी. एक ऑफ करो. यस, आदर्श अभी ज्वाइन किया, कोई बात नहीं. अब ईशिता, अरे सॉरी काव्यांश, आप बताओ गांधी जी के पास कौन आई थी? मैम मां. किसको लेकर आई थी? मैम बच्चे को. बच्चे को लेकर आई थी, तो गांधी जी से माने मैम आपने इशिता से पूछा, आंसर काव्यांश ने दिया है. नहीं मैंने सॉरी भी बोला था बेटा, इशिता से सॉरी बोल के मैंने काव्यांश से पूछा था. ओके ओके दमी, तो क्या हुआ, वो
माँ अपने बेटे को लेकर आई और महात्मा गांधी से कहा, देखिए ये मेरा बेटा बहुत गुड़ खाता है, गुड़ मालूम है गुड़ क्या है? जागरी। मैम जागरी। जागरी, जागरी। ये बताओ सारा, व्हाट इज इट्स टेस्ट? सारा बताओ व्हाट इज इट्स टेस्ट? मैम स्वीट। मैम मीठा। मीठा। आपका नाम चेंज किया है प्रिशा? मैं सौरव से पूछ रही हूँ। सौरव बताओ। सौरव गायब ही हो गया। ओके चलो, अब क्या हुआ, ये माँ ने कहा ये बहुत ज्यादा खाता है गुड़ और उसके पूरे दांत खराब। मम्मी तो परेशान, बच्चे का तो दांत तो खराब हो गए ना। तो क्या हुआ, गांधी जी ने कहा ठीक है आप अगले हफ्ते बेटे को लेकर मेरे पास आना है। मोहित कब लाने के लिए बोला? मोहित बोलो। अगले हफ्ते, वेरी गुड, अगले हफ्ते लेकर आने के लिए कहा। ये उसकी मम्मी सोच रही थी अब क्या हो गया, गांधी जी ने बापू ने कुछ कहा नहीं, प्यार से लोग बापू कहते हैं ना, कुछ कहा नहीं, क्या हो गया, ऐसे लेकर चली गई। अब अगले हफ्ते फिर से लेकर आ गई, फिर से गांधी जी ने कहा आप एक काम करना अगले वीक लेकर, अगले हफ्ते लेकर आना। फिर से लौटा दिया सेकंड टाइम, ठीक, लेकर चली गई। फिर थर्ड वीक होते ही माँ अपने बेटे को लाकर फिर से आ गई। अब पूछ जो महात्मा गांधी के पास पहुंचे और पूछा तो बोले अच्छा ठीक है कोई बात नहीं अगले वीक लेकर आना। नेक्स्ट कितने बार हो गया, ये थर्ड टाइम रिटर्न होके जा रहे हैं, फोर्थ टाइम लेकर आने के लिए। तीन बार को मनाही किया, थर्ड फोर्थ वीक में लेकर आने के लिए कहा। टीड़ी सोचने लगी, माँ सोचने लगी क्या बात है, गांधी जी तो कुछ कह नहीं रहे, सिर्फ ऐसे बोल रहे कि लेकर जाओ अगले वीक लेकर आओ, लेकर जाओ अगले वीक लेकर आओ, ऐसे बोल रहे, पता नहीं चल रहा है उनको। थोड़ा सा गुस्सा, हम भी इरिटेट होते हैं ना, ऐसे हो गया तो कुछ कह नहीं रही तो इरिटेट भी हो गए, नेचुरल बात है, कोई भी है तो इतनी दूर से आओ और फिर बोल रहे कि हाँ अगले वीक लेकर आओ, ऐसे तीन बार हो गया, अब फोर्थ टाइम आना है। अब क्या हुआ, फोर्थ टाइम वो मम्मी ने अपने बेटे को लेकर गांधी जी के पास पहुंच गई। तो उस टाइम गांधी जी ने कहा अरे बेटा आ जाओ मेरे पास, बहुत प्यार से बुलाकर अपने पास बिठा लिया। ठीक है, बिठाने के बाद बोल दिया बेटा गुड़ मत ज्यादा खाना है, ज्यादा खाना नहीं है, ज्यादा खाना अच्छा नहीं होता हेल्थ के लिए, ज्यादा मत खाना, ऐसे बोलकर बहुत प्यार से बोलकर मम्मी के पास छोड़ दिया बच्चे को। तो एक सवाल मैं पूछने जा रही हूं, शुभांशी आप बता सकती हो, शुभांशी आप बता सकती हो हाँ, क्यों वापस तीन बार लौटा दिया है, आप बता सकते हैं? नो मैम। नो मैम। विश्वजीत बता सकते हैं? विश्वजीत बता सकते हैं? नहीं। श्रीहरि प्रिया बता सकती है? अच्छा कुशा, काव्यांश बता सकते हैं? मैम उनके पास कोई जवाब नहीं था। क्यों जवाब नहीं था ये बताओ, उसमें कुछ रीजन है। प्रिशा बता सकती है? उनको भी गुड़ पसंद था। गुड़ पसंद है। हाँ बताओ। मैम वो सोचते थे अगर बिनाना क्या बिना क्या वो सोचते थे या नहीं सोचेगा। आदम ये बोलो। मैम अगर बच्चों को प्यार से बोल के तो वो समझ जाते हैं। वो तो बहुत अच्छी बात है। मैम शुभांशी आप भी समझ रहे हैं। प्यार से बोलते तो समझ जाते हैं। शुभांशी बोलो।
मैम क्यों गांधी जी खुद गुड़ खाते थे इसलिए पहले उन्होंने गुड़ छोड़ा फिर उसे बुलाया। अच्छा देखो गांधी जी को भी ऐसे आदत गुड़ ज्यादा खाने विश्वजीत ऑफ कर वेरी गुड। तो देखो क्या हुआ गांधी जी को तो ये आदत है ही उन्होंने सोचे एक हफ्ते में मेरी ये आदत छूट जाएंगे ज्यादा गुड़ खाने की ठीक है लेकिन हुआ नहीं। सेकंड वीक में भी ट्राई किया हुआ नहीं। थर्ड वीक में भी ट्राई किया हुआ नहीं। ट्राई करते करते सक्सेस कब हुआ है और मैसेज हमें मिल रहा है क्या मैसेज है आप में यश से पूछने जा रही यश बता सिर्फ यश बोलना है इसमें क्या मैसेज हमें मिल रहा है सीख क्या है इसे एक सीख मिल रहा है वो क्या है कि मैम कभी जैसे मीठा नहीं खाना चाहिए इससे दांत सड़ सकते हैं फिर दांत निकल भी सकते हैं फिर दांत दूध के दांत होते हैं फिर खाएंगे वो खाएंगे गुड़ फिर से दांत लग जाएंगे खाएंगे मैम। ये भी सही है मैं आदर से एक बार पूछ कर आदर से पहले पूछ कर फिर आऊंगी आपके पास आदर बोलो आदर्श सोचा बोलो आपकी साउंड क्लियर नहीं आ रहा बेटा आप मेरा बेटा ओके ऑफ करो मैम इशिता इशिता बोलो इशिता या मास्किंग टू इशिता मैम हमें इस कहानी से ये सीख मिलती है कि पहले हमें खुद को बदलना चाहिए फिर दूसरों को बदलवाना चाहिए। यस यस प्रैक्टिस इज मोर इम्पोर्टेंट देन प्रीच है ना। कई लोग ऐसे बोलते रहते हैं लेकिन कुछ काम में ऐसे नहीं दिखता है लेकिन हम जो बोल रहे हैं उसको करना भी है नहीं कर सकते तो बोलना ही नहीं है है ना। विश्वजीत आप कुछ कहना चाहता था बोलो। वेरी गुड वेरी गुड। तो चिल्ड्रेन सो इट इज वेरी इम्पोर्टेंट हम जो काम कर सकते करना है बोलना भी है लेकिन नहीं कर पाए तो हम ट्राई करेंगे ऐसा नहीं है कि हम छोड़ दिया है। वी विल ट्राई ट्राई एंड ट्राई टू सक्सीड इट है ना। हम सक्सेस जब तक नहीं आते तब तक हम ट्राई करते रहेंगे कोई बात नहीं गलती हो सकती है उसको हम सुधारेंगे। जैसे हम लोग बोल रहे हमें ऐसे करना है वैसे करना लेकिन हम नहीं किया तो क्या होगा ये गलत है ना ट्रूथफुल नहीं है ट्रूथ। गांधी जी जो प्रिंसिपल फॉलो करते थे वो ट्रूथ एंड नॉन वायलेंस कोई झगड़ा लड़ाई खून बहाने का कोई काम नहीं करना हम क्या करेंगे नॉन वायलेंस अहिंसा और ट्रूथ सच बोलना है ठीक है ये है। आप श्री हरि प्रिया से मैं एक सवाल पूछेंगे यानी यस मैम। हम लोग जैसे हम हर साल स्कूल में आते इस डे में ना आते थे इस साल नहीं आ सकते ओके तो श्री हरि प्रिया आप ये बताते बताओ हम स्कूल में आकर क्या करते थे पहले सोचो। मैम मैं तो इसी बार स्कूल में आई हूँ मेरे को नहीं पता। नहीं दूसरे स्कूल में भी तो यही होगी ना। मैं वहाँ पर इसी पर छुट्टी होती थी। अच्छा छुट्टी होती थी अब मैं नहीं प्रीति प्रीति से पूछना चाह रही प्रीति बोलो। यस मैम हम स्कूल आके क्या क्या करते थे उस टाइम सेकंड अक्टूबर गांधी जयंती के दिन। मैम भजन गाते हाँ भजन गाते मैम मैम हाँ बोलो बोलो प्रीति मैम स्वतंत्रता ओके आनंद आदर्श बोलो मैम स्वतंत्रता दिवस मैम साफ सफाई करते
साफ सफाई करते हैं, वेरी गुड। सोचिए मैम और दीदी भैया दीवारों पे ड्राइंग करते थे। हाँ ड्राइंग भी करते थे, यस यस यस। आप लोग उधर बैठ कर है ना, ड्राइंग भी करते थे, वेरी गुड। मैम क्लास को सजाते थे, दीवारों पे ड्राइंग करते थे, हम लोग ब्लैक बोर्ड करते थे, ब्लैक बोर्ड पे लिखते थे। माइक ऑफ रखो, अभी मैं आपसे बात करना चाहती हूँ। ओके बच्चे, हम लोग स्कूल में आके उस दिन भजन करके उधर ड्राइंग पे जो भी एक्टिविटी है दिया है, इसके बाद हम क्लीन भी करते थे ना स्कूल के सराउंडिंग्स, अपने स्कूल के सराउंडिंग्स, क्लासरूम सब क्लीन करते थे। मेरे से ये सवाल आपसे पूछना है, अदम्या से। अदम्या आइकॉन करो। यस मैम। जैसे हम स्कूल की सफाई किए उस दिन 2 अक्टूबर पिछले साल तक स्कूल में आकर, जैसे हमें घर में भी सफाई करनी चाहिए कि नहीं? अदम्या डू यू वांट? मैम करनी चाहिए, करनी चाहिए ना। ओके एक मिनट, मैंने अदम्या से पूछा कुछ, अगर माइक ऑफ रखो पर मैं ही नहीं पूछने वाली हूँ आपसे। अदम्या ये बताओ, हमने सिर्फ एक ही दिन करना है क्या साफ सफाई का काम? सिर्फ एक ही दिन भी किया था? यस, हमें रोज करना है तभी तो साफ सुथरा दिखेगा, है ना। साफ सुथरा दिखने से क्या फायदा है ध्रुव, आप बताओ। अदम्या ऑफ करो। ध्रुव बताओ, अपने घर अपने घर के आसपास साफ सुथरा रखने से क्या फायदा है? मैम आदत पड़ जाते हैं, आदत भी हो जाते हैं, क्या आदत पड़ जाते हैं। दिव्या बोलो। मैम बीमारी नहीं होगी? यस हम हेल्थी रहेंगे, वेरी गुड, बीमार नहीं रहेंगे। सौरभ बोलो। मैम शुभांशी अच्छा लगेगा, अच्छा लगेगा। मैंने कुशा काव्यान से पूछा नहीं, काव्यान सायराम। यस मैम बताओ, और कुछ है साफ सफाई करके रखने से क्या फायदा है? मैम खेलते थे ना, मैम खेलते थे, खेलते आप शांत सुनते रहे। ओके मैं अभी मोहित से पूछे, मोहित वीडियो दिखाओ। वीडियो भी नहीं दिख रहे, मोहित बोल भी नहीं रहा, क्या नेटवर्क इश्यू होगा क्या मालूम। हिज माइक इज ऑन बट ही इज नॉट स्पीकिंग। ओके चिल्ड्रन, सो चिल्ड्रन हाउ टू क्लीन आवर, यस यस गो। मैम मैं एक बताऊं, मैम स्कूल सुंदर लगेगा पूरा। हाँ यस सुंदर है, घर हो हाउस सराउंडिंग स्कूल एनी प्लेस हियर फॉर नाउ इफ इट इज विल बिकम वेरी ब्यूटीफुल एंड आल्सो वी विल स्टे हेल्दी। बीमार नहीं होंगे हम, हेल्दी रहेंगे। सो नाउ आई वांट टू शो यू, एक मिनट मैं कुछ नहीं पूछ रही प्रशा, अर्जुन माइक ऑफ रखो, शुभांशी माइक ऑफ रखो। अब मैं किसी को काम देने वाली हूँ, शुभांशी को एक काम देने वाली। ओके शुभांशी लेट मी टेक द, यस मैम। ओके एक मिनट मुझे आना पड़ेगा इसमें, फर्स्ट आई वांट टू शेयर इट। यस द स्क्रीन विल कम इन फ्रंट ऑफ यू, यस मैम लेट इट कम। Yes. It will come, beta. Yes, ma'am. Okay. Now I am going to show a
sheet in front of you. Yes, ma'am. Yes. Let me take again. थोड़ा लिटिल बड़ा कर देती हूँ. Yes. Yes, Shubhanshi. Yes, ma'am. Shubhanshi. Sairam, beta, ये ना महात्मा गांधी जी के बारे में है. रीड करो, सबको सुनाई देना चाहिए. ओके, रीड करो. आप कोशिश करना है, ठीक है? मैं बाकी सबके माइक ऑफ. यस मैम. स्वच्छ भारत फर्स्ट पैराग्राफ का स्पर्श अनुभव. स्वच्छ भारत का स्पर्श अनुभव. आराम से पढ़ो, सबको समझ में आना चाहिए. यस मैम. एक बार महात्मा गांधी शिमला एक जगह का नाम सुना है? शिमला सम्मेलन. शिमला सम्मेलन में भाग लेने जा रहे थे. वह रेल के तीसरे दरवाजे से बैठा. बेटा बेटा साईराम, थर्ड क्लास में दर्जे है ना, वो जब ट्रेन के डिब्बे होते हैं ना, थर्ड क्लास. ओके, तो मैं बैठे. नेक्स्ट आप कंटिन्यू करो थर्ड सेंटेंस से. प्रिशा अमेरिका पत्रकार. हाँ. प्रोटोसन. हाँ. मैम को दिखाई नहीं दे रहा है यहाँ पे. नहीं दिखाई दे रहे मैम. ग्रोवर भी रेल में थे. उन्होंने गांधी जी के पास एक पर्चा भेजा. क्या यह बुद्धिमानी नहीं होगी कि आप पहले दर्जे में यात्रा करें? वहां आप थोड़ी देर आराम भी कर सकेंगे. आप 24 घंटे में जरा सा भी नहीं सोए है. आप थके मांदे शिमला पहुंचेंगे. इससे कोई लाभ नहीं होगा. गांधी जी ने उत्तर लिखा. आपके ममता बारे पत्र के लिए अनेक धन्यवाद, लेकिन मुझे स्वाभाविक गर्मी में पिघल जाने दीजिए. Yes. भाग्य की तरह यह भी निश्चित है कि इस गर्मी के बाद ताजगी लाने वाली ठंडक मिलेगी और मैं उसका आनंद लूंगा. मुझे स्वच्छ भारत का थोड़ा स्पष्ट अनुभव करने दीजिए. वेरी गुड वेरी गुड. अब मैं आ रही हूँ मीटिंग में. ओके. यस. नाउ आई थिंक ऑल ऑफ यू अंडरस्टूड. आपको समझ में आ गई कि ये स्टोरी क्या है? ओके. यस. देन आई वांट टू आस्क टू अस्मिता. बेटा ऑन करो माइक. यस मैम.
आपको समझ में आ गई क्या स्टोरी में क्या था? यस मैम। हाँ बताओ क्या था, बताओ मैम। उसमें गांधी जी ट्रेन में बैठे हुए थे yes. और उन्हें बहुत गर्मी लग रही, ऐसे था गर्मी सहन कर ली। हाँ सघन तो क्या, लेकिन उनके पास किसी ने चिट्ठी लिखकर भेजा था। हाँ ये काम करो, मैं आपसे पूछती हूँ, अर्जुन बताओ। वेरी गुड अस्मिता, आपने इतना समझ आ गया ना, वेरी गुड। और ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनना और। हाँ यस अर्जुन बोलो। मैम योर वॉइस इज नॉट क्लियर। अर्जुन ओके ऑफ करो माइक। अब इशिता से पूछने जा रही, इशिता ऑन द माइक। मैम यस इन शॉर्ट यू कैन से and what is the moral of that one? मैम इस कहानी का मोरल ये है कि पहले अगर हम सच के मार्ग पे चलेंगे तो पहले हमें बहुत कठिनाइयां आएगी, पर बाद में हमें बहुत खुशी मिलेगी और आनंद प्राप्त होगा। Very good, very good. अब प्रियंका को कुछ बोलना है, प्रियंका आप माइक ऑन करो बेटा। Yes मैम। यस बोलो। ये कहानी में वो चिट्ठी में क्या लिखकर दिया था एक पत्रकार ने? कि ये बुद्धिमानी होती कि अगर आप पहले दर्जे पर बैठते तो आपको मंडक मिलती और आप वहाँ पर आराम भी कर सकते थे। ये वेरी गुड, वेरी गुड। तो इसका मतलब सबने बहुत अच्छे से सुन लिया, वेरी गुड। सभी बच्चे बहुत अच्छे सुन लिया है, तो हम लोग भी ये ध्यान रखेंगे ट्रूथ एंड नॉन वायलेंस और क्लीननेस, है ना। सच बोलना है, हम किसी से लड़ेंगे नहीं, हमें अच्छा नहीं लगा तो भी हम किसी से गुस्सा करके ऐसे लड़ाई नहीं करेंगे, और हम क्लीननेस के ध्यान में देंगे, क्लीननेस हाइजीन रहेंगे। ओके चलो हमें दुख के बाद हमेशा सुख ही मिलता है। हाँ वेरी गुड। और क्लीननेस का भी फॉलो किया तो हम बीमार भी नहीं होंगे, ये भी ध्यान रखना। और काम करने वाले को सब प्यार करते हैं, झूठ बोलना हम झूठ बोलते हैं ऐसा है मैम। अगर हम घर स्कूल सब सफाई से रखेंगे तो हम कभी बीमार नहीं होंगे। हम कहीं भी जा रहे हैं शॉपिंग को, हम मार्केट जा रहे हैं, कहीं भी जा रहे हैं, हम हमारे हमने आइसक्रीम खा के उसके रैपर या उसके कप या स्कूप डाल दिया उधर ऐसे फेंक दिया, उससे सफाई होगी नहीं। अगर डस्टबिन है तो उधर डालो, नहीं तो हम अपने पास भी रख के अपने घर में आके डस्टबिन में डाल सकते, तो ऐसे हम ध्यान रखेंगे। ओके चिल्ड्रेन, सो वी आर गोइंग टू स्टॉप टुडेज क्लास बाय चैंटिंग शांति पाठ। ओके चिल्ड्रेन, शांति शांति। साईराम चिल्ड्रेन, हैप्पी गांधी जयंती मैम। थैंक यू मैम, थैंक यू मैम, हैप्पी गांधी मैम, बाय बाय मैम।